भारत सरकार के मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर ने बच्चों में खांसी की सिरप के इस्तेमाल पर बड़ा अलर्ट जारी किया है। वजारत ने साफ कहा है कि 5 साल से कम उम्र के बच्चों को खांसी की सिरप नहीं दी जानी चाहिए, जबकि 2 साल से कम उम्र के बच्चों को खांसी जुकाम की दवा देना पूरी तरह से बैन है। सलाह में कहा गया है कि ज़्यादातर बच्चों में खांसी अपने आप ठीक हो जाती है और दवा की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर दवा देना ही पड़े तो कम से कम मिक़दार और सबसे छोटे वक्त के लिए दी जाए, साथ ही मल्टीपल ड्रग कॉम्बिनेशन से बचा जाए। वजारत ने डॉक्टर्स और अस्पतालों को भी हिदायत दी है वो केवल जीएमसी मयारात पर बनी दवाओं पर ही इस्तेमाल करें और बच्चों को आराम और काफ़ी पानी पिलाने जैसे घरेलू तरीक़ों को तरजीह दें। ये इंतबाह ऐसे वक्त में आया है जब मध्य प्रदेश में खांसी की सिरप से 9 बच्चों की मौत हो गई और राजस्थान में 2 बच्चों की मौत की खबर सामने आई है। साल 2022 में भी सिरप से गाम्बिया में करीब 70 बच्चों की मौत हो गई थी। मंत्रालय का सख्त पैगाम है, खांसी की दवा बच्चों के लिए जहर भी बन सकती है, एहतियात ही बचाव है। इस खबर को शेयर करें और लोगों को बेदार करें और इसी तरह की खबरों के लिए हमें YouTube पर सब्सक्राइब करें और Instagram और Facebook पर फॉलो करें।